अजमेर में एक रिटायर्ड रेलवे कर्मचारी से ऑनलाइन फ्रॉड का मामला सामने आया है। ठगों ने पीड़ित को शेयर मार्केट में मुनाफा होने का झांसा देकर 46,39,000 रुपए विड्रॉल कर लिए। पीड़ित की ओर से मामले की शिकायत साइबर थाने में दी गई है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। पुलिस के अनुसार पीड़ित को उसे करीब 11 अलग अलग नंबरों से कॉल किए गए थे। साथ ही 4 संदिग्ध बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करवाए गए। पीड़ित की शिकायत पर रामगंज थाना प्रभारी मामले की जांच में जुटे हैं।